अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज हम आए हैं सादकाबाद बकरा मंडी में। आज आपको फ्रंट वाले बकरे माशाल्लाह चेक कराते हैं, बहुत खूबसूरत। ये देखें, लाल फ्रंट में लाल डब्बा, ये देखें बहुत ही प्यारा फ्रंट है। और ये आप राजनपुरी बकरे देखें, बिल्कुल प्योर तोता फेस सींग वाले बकरे माशाल्लाह। ऐसे बकरे जो है ना बहुत कम आपको मंडियों में मिलेंगे। ये देखिए माशाल्लाह, पूछ वगैरह बिल्कुल हर हिसाब से बकरे जो है ना परफेक्ट हैं, हर हिसाब से पूरे हैं बकरे। ये दोनों भाई हैं बकरे माशाल्लाह। ये देखें, इनके फेस चेक करें दोस्तों आप। ऐसे फेस वाले बकरे आपको बहुत कम मंडियों में मिलेंगे, बहुत ही कम। देखें बिल्कुल बच्चे हैं, बकरे छोटे हैं बिल्कुल, कच्चे खीरे जिनको कहते हैं ना वो हैं बकरे। ये चेक करें बकरा माशाल्लाह राजनपुरी। और ये आगे सामने लाल अबलख बकरा चेक करें माशाल्लाह, बहुत प्यारे बकरे। ये चेक करें लाल फ्रंट में, बिल्कुल प्योर गुलाबी बकरे, फेस में उनका गुलाबी है। ये चेक करें, और ये बकरे चेक करें, फ्रंट में भी है, सफ़ेद भी है, ये लाल फ्रंट में भी है।